दोस्तों, खांसी के लिए किसी की तरह भी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, उसके लिए घरेलू इलाज गेहूँ 15 ग्राम या 10 ग्राम, सेंधा नमक 15 ग्राम और पानी 250 ग्राम। पानी में सेंधा नमक और गेहूं को भिगा दीजिए रात में। सुबह उठकर सबको मसल कर, एक दूसरे में मसल कर और इसको पकाइए। जब पानी आधा रह जाए तो इसको छान करके सुबह और शाम वही पानी आधा सुबह आधा शाम पीजिए। इस तरह से डेली कीजिए। 1 हफ्ते के अंदर आपकी कैसी भी खांसी रहे ठीक हो जाएगी। ये घरेलू नुस्खे हैं। घरेलू नुस्खों के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरीके आसान और घरेलू नुस्खे आपको आते रहेंगे। शुक्रिया।